आज की क्लास में हम सीखेंगे डेली बोले जाने वाले इंग्लिश सेंटेंसेज तो चलिए बीना टाइम वेस्ट किये वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज का हमारा फर्स सेंटेंस है मुझे बोलने दो Let me speak मुझे बोलने दो Let me speak ये मेरी गलती नहीं है It's not my fault ये मेरी गलती नहीं है It's not my fault क्या आपको यकीन है? Are you sure? क्या आपको यकीन है? Are you sure? बहाने मत बनाओ Don't make excuses बहाने मत बनाओ Don't make excuses चलो चलते हैं Let's go चलो चलते हैं Let's go हिलना मत Don't move तुम्हें पता है? You know what? तुम्हें पता है? You know what? मुझे नहीं पता I don't know मुझे नहीं पता I don't know तुम्हें समझाना बेकार है It's useless to make you understand तुम्हें समझाना बेकार है It's useless to make you understand मुँ मत बनाओ Don't make faces मुँ मत बनाओ Don't make faces ये मुझे संभालने दो Let me handle this ये मुझे संभालने दो Let me handle this हाल ही में Recently हाल ही में Recently आपने क्या कहा? What did you say? आपने क्या कहा? What did you say? आपसे मिलकर अच्छा लगा Nice to meet you आपसे मिलकर अच्छा लगा Nice to meet you तुम कहां जा रहे हो? Where are you going? तुम कहां जा रहे हो? Where are you going? क्या कोई खास बात है? Is there anything special? क्या कोई खास बात है? Is there anything special? कुछ भी हो सकता है Anything can be happen कुछ भी हो सकता है Anything can be happen मैं ये नहीं मान सकती I can't believe it मैं ये नहीं मान सकती I can't believe it शान्त हो जाओ Please calm down शान्त हो जाओ Please calm down समझ गई Got it समझ गई Got it आज आप खुश दिख रहे हैं You look happy today मेरा विश्वास करो Believe me कोई जरुवत नहीं है No need कोई जरुवत नहीं है No need किसी भी कीमत पर At any cost किसी भी कीमत पर At any cost ये कितने का है How much is it? ये कितने का है How much is it? जल्दी करो Do fast जल्दी करो Do fast जितना जल्दी हो सके As soon as possible जितना जल्दी हो सके As soon as possible मैंने गौर किया I notice that मैंने गौर किया I notice that ये एक सपने के सच होने जैसा है It's like a dream come true ये एक सपने के सच होने जैसा है It's like a dream come true कोशिश करते रहो Keep trying मूर्ख मत बनो Don't be silly ये मुझ पर छोड़ दो Leave it on me तुम इतने मतलबी कैसे हो सकते हो How can you be so selfish तुम इतने मतलबी कैसे हो सकते हो How can you be so selfish सच हमेशा कड़वा होता है Truth is always bitter सच हमेशा कड़वा होता है Truth is always bitter आज का हमारा last sentence है मैं अपनी गलती के लिए माफी मांगती हूं I apologize for my mistake मैं अपनी गलती के लिए माफी मांगती हूं I apologize for my mistake I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो आपके लिए helpful रही हो अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और कॉमेंट करके बताईए हम कहां जा रहे हैं इसको इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करेंगे और इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्स्राइब कीजिए झाल को सब्सक्राइब की त्रांसलेटाने कीजिए